चल, लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? बैगन। बड़ा हरामी हो बेटा। चींट भाग डम डम। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना। हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? ए रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं, सुके। कुछ भी हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। रोला जमाना है लोंडो में, रोला क्रेज दबदबा। ठीक है। औरत का चक्कर बाबू भैया, औरत का चक्कर बहुत बेकार होता है। सोचना पड़ता है रे, कौन सी गाली देने का सोचना पड़ता है मेरे को। ऐसा मत करो मेरी जान, लाइफ में कुछ अच्छा करो यार। खत्म। तो गाइस यहाँ तक अगर आप आ ही गए हो तो ये भी जान लो कि इन मेम साउंड को डाउनलोड कहाँ से करना है। तो देखो, इसके लिए मैं आपको एक वेबसाइट का नाम बताता हूँ जो मैं अपने हर वीडियो में बताते रहता हूँ। उस वेबसाइट का नाम है myinstant.com। गाइस सिंपली आपको अपने क्रोम ब्राउजर पर टाइप करना है myinstant.com और आपको इस लिंक पर क्लिक करके इसके होम पेज पर आ जाना है। यहाँ पर गाइस आपको हर कैटेगरी का साउंड इफेक्ट्स मिल जाएगा और ये बिल्कुल कॉपीराइट फ्री है, इसलिए टेंशन की तो कोई बात ही नहीं है। मैंने अपने इन सभी वीडियो में जो साउंड इफेक्ट्स दिए हैं यहीं से डाउनलोड किया है, इसलिए मैं आपसे कुछ छुपाना नहीं चाहता हूं गाइस। एंड अगर आपको यहां से डाउनलोड करने में कोई दिक्कत हो रही है तो यू कैन विजिट माय टेलीग्राम चैनल, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन। वहां पर भी मैं इन साउंड इफेक्ट्स को डाल दूंगा और मेरे टेलीग्राम चैनल पर आपको ढेर सारे वीडियो एडिटिंग मटेरियल भी मिल जाएंगे। एंड गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना। कीप ग्रोइंग, बाय बाय, टेक केयर।